आज अहमद फराज की बड़े खूबसूरत सी गज़ल लेकर हाजिर हुआ हूँ कि जिस्म शोला है जब ही जा मैं सादा पहना, जिस्म शोला है जब ही जा मैं सादा पहना, मेरे सूरत ने भी बादल का लिबादा पहना। सिलवटे हैं मेरे चेहरे पे तो हैरत क्यों है, ज़िंदगी ने मुझे कुछ तुम से ज़्यादा पहना। ख्वाहिशें यूं भी बराना हो तो जल बुझती हैं, अपनी चाहत को कभी कोई इरादा पहना। यार खुश हैं कि उन्हें जाम एहराम मिला, लोग हंसते हैं कि कामत से ज़्यादा पहना। यार पैमान शिकन आए अगर अब के तो उसे, यार पैमान शिकन आए अगर अब के तो उसे, कोई जंजीर वफा ऐ शबे वादा पहना। गैरत इश्क तो माना थी मगर मैंने फराज, दोस्त का तौक सरे महफिल आदा पहना। जिस्म शोला है जब भी जाम है सादा पहना। भी यार के महबूब के पैकर की तारीफ इससे बेहतर नहीं हो सकती कि सारा का सारा जिस्म जो वो शोला है, शोला नुमा है बिल्कुल। इसीलिए उसने जो लिबास पहना ना बिल्कुल सादा पहना है, कोई भड़कदार लिबास नहीं पहना उसने। जिस्म शोला है जब भी जाम है सादा पहना, मेरे सूरज ने भी बादल का लिबादा पहना। भाई वो तो सूरज है, वो तपता हुआ सूरज है, वो इसलिए उस पर लाजिम था कि वो बादलों का लिबादा पहने ताकि उसकी गर्मी थोड़ी वो काबू में रह सके, ढक सके, वो छुप सके बादलों के पीछे, वो छुप सके, अच्छी तरह नज़र ना आए, इसलिए उसने बादल का लिबादा पहना। और बहुत सही किया उसने, लाजिम था उस पर। जिस्म शोला है जब भी जाम है सादा पहना, मेरे सूरज ने भी बादल का लिबादा पहना। सिलवटे हैं मेरे चेहरे पे तो हैरत क्यों है, ज़िंदगी ने मुझे कुछ तुमसे ज़्यादा पहना। यहाँ पहनने का मतलब वो नहीं है जो लिबास पहनते हैं, ये पहनने का मतलब बरतना। ज़िंदगी ने मुझे तुमसे ज़्यादा आजमाया है, तुमसे ज़्यादा बरता है, उसकी अजियतें मैंने तुमसे ज़्यादा सही हैं, इसलिए मेरे चेहरे पर सिलवटें ज़्यादा आ गई हैं। सिलवटें हैं मेरे चेहरे पे तो हैरत क्यों, तुम्हें हैरत क्यों हो रही है मेरे चेहरे पे सिलवटें देख करके। भाई मैं एक ज़िंदगी गुजार कर आया हूँ और ज़िंदगी ने मुझे तुमसे ज़्यादा पहना है, तुमसे ज़्यादा बरता है, मुझे तुमसे ज़्यादा आजमाया है, तो उस आजमाइश के बिना पर मेरे चेहरे पर सिलवटें पड़ गई हैं। ज़िंदगी ने मुझे कुछ तुमसे ज़्यादा पहना। ख्वाहिशें यूं ही बरहना हो तो जल बुझती हैं, अपनी चाहत को कभी कोई इरादा पहना। भाई ख्वाहिशें तो इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारी होती हैं, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पर दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। लेकिन ख्वाहिशें को यूं ही बरहना बेलिबास छोड़ देना तो वो जलेंगी बुझेंगी। अभी आपने सोचा हमने ये करना है, किया, फिर दूसरा पल में दूसरा इरादा हुआ, वो इरादा जो वो ख़त्म हो गया। तो ये जुगनू के मानिंद जलता बुझता रहता है, ये ख्वाहिशें जलती बुझती रहती हैं जुगनू के मानिंद। तो ये तो ला हासिल है ना, ये तो सिर्फ ख्वाब देखना है, इससे तो हासिल है नहीं। तो जो ख्वाहिश हो कभी उन ख्वाहिशों में से किसी एक ख्वाहिश को इरादा बना, मुझे ये चाहिए, मुझे ये करना है, और उसके बाद वो सफ़र शुरू होगा और फिर वो आप कामयाब हो जाएंगे उस ख्वाहिश को पूरी करने में। तो और यूं ही बरहना छोड़ देने से, बगैर किसी लगाम के छोड़ देने से तो कोई हासिल है नहीं। ख्वाहिशें यूं ही बरहना हो तो जल बुझती हैं, अपनी चाहत को कभी कोई इरादा पहना। जब किसी चीज़ की चाहत हो ना तो उसे इरादा बना लो, फिर उसे हासिल करने की कोशिश करो। अपनी चाहत का कभी कोई इरादा पहना। यार खुश हैं कि उन्हें जाम एहराम मिला, लोग हंसते हैं कि काम से ज़्यादा पहन। एहराम तो जानते हैं सर से पैर तक बिल्कुल रहता है ढका हुआ। तो लेकिन जब इंसान को उसके औकात से बाहर कोई चीज़ मिल जाती है, उसे कामयाबी मिल जाती है, उसे एजाज़ मिल जाता है, इज़्ज़त मिल जाती है जो वो डिज़र्व नहीं करता है, तो वो तो खुश हो जाता है कि चलो जाम एहराम मिला मुझे, इतनी इज़्ज़त इतनी तौकीर का लिबास मिला मुझे। तो यार खुश हैं कि उन्हें जाम एहराम मिला, लोग हंसते हैं कि कामत से ज़्यादा पहना। और लेकिन लोग उसके असलियत से वाकिफ़ हैं, वो जानता है कि वो इस लायक नहीं है, लेकिन एक छोटे से कद के इंसान को इतना बड़ा जामा पहना दिया एहराम नुमा, वो सर से पैर तक बिल्कुल ढक गया, तो इतना बड़ा हो गया है वो जामा कि वो अब एक मजाहिया चीज़ बन गया है वो, तो लोग हंसते हैं कि कामत से ज़्यादा पहना। यार पैमान शिकन आए अगर आपके तो उसे, भाई बड़ा खूबसूरत नाम दिया इन्होंने अपने महबूब को, यार पैमान शिकन, वो मेरा दोस्त, वो मेरा महबूब जो अपना वादा करके तोड़ देता है। पैमान शिकन वादा तो करता है लेकिन उसे तोड़ देता है, उसकी वही पहचान है। यार पैमान शिकन आए अगर आपके तो उसे, अगर वो फिर तुमसे मिलने आए ना महबूब तुम्हारा, कोई कोई जंजीर वफा है शबे वादा पहना। इसने ये मुखातिब किससे है, शायद शबे वादा, मिलने की जो रात का जो वादा है, वो वादे वाली रात में उस रात से मुखातिब है कि ए
शब वादा, आज वो आने का वादा करके गया, अगर वो आए ना तो है तो वो पैमाने शिकन, वादा तोड़ देना उसके लिए बड़ी बात नहीं है। तो वो अगर आप आए, अगर आए तो कोई जंजीर वफा उसको पहना देना भाई, ताकि वो वफ़ादार हो जाए और फिर वो बार बार उससे अपने वादे तोड़ने ना पड़े, और जब वो वादा करे उसे वो पूरा करे। यार पैमान शिकन आए अगर आपके तो उसे कोई जंजीर वफा ऐ शब वादा पहना। गैरत इश्क तो माना थी मगर मैंने फराज, दोस्त का तौक सर महफिल आदा पहना। भाई गैरत की बात अपनी जगह पर, गैरत इश्क भी एक रुकावट थी हमारे, रोक रही थी हमें वो गैरत इश्क, मगर मैंने फराज, मैंने भी ठान ली थी कि दोस्त का तौक, तौक तो जानते ना गले का वो एक फंदा, एक लोहे का बना हुआ खाला होता है वो, दोस्त का शौक सर है महफिल आदा पहना। दुश्मनों की महफिल में जाकर मैंने अपने दोस्त का तौक अपने गले में डाला, ये साबित करने के लिए कि मैं अब फला दोस्त का हूँ, और देख लो मैंने उसके नाम का तौक जो है वो अपने गले में हमने डाल लिया है। हालांकि गैरत इश्क को ये मंजूर नहीं था, गवारा नहीं था, वो मुझे रोक रही थी, लेकिन फिर भी गैरत इश्क तो माना थी मगर मैंने फराज, दोस्त का तौक सर महफिल आदा पहना। अहमद फराज की ये गज़ल आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर सकते हैं, और हाँ अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कर सकते हैं। मिलते फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।